कभी कभी हरकत करते हैं ना। हाँ खोले, चलो सेट खोलो। बैठ जाओ, गर्मी में तुम्हारा क्या काम, फिर वो तो सही धूप में हो जाओ। बॉक्स वाला वो जो तो दोबारा दूसरा गाड़ी में लगाया, चेक किया, वो सस्ता था। क्या बेच लिया है, ये खोल दो मैं। वालेकुम सलाम। काटो, पकड़ो। ले जाओ। हाथ नाल खोल, कौन सी है ना, पकड़ो, ला शेर।
तल जगाउन सक्दैन कमाउँदा भने तल तल चाहिँ फेरि गर्नु तल अनि तल सक्दैन भाइ पनि छैन फेरि अर्को कम्पनीमा हालेर आइज भने बेला हुन्छ भने तल पनि छ भने तल आयो आओ साथ आओ पंखा चालू करो आगो भित्र पकड़ेछ तल त फेरि यस्तो चेन्ज चलो चला चालू करो फैन ठीक है बंद कर दो ठीक है पकड़ो सुनो रक्स उल्टा कर बस सही दुए मार
खुला खुला मार कोई नहीं है। लाज में फेरी ला के मार ठीक है। दूसरा ढक्कन ट्राली जगह है। के जैसे चला जाते हैं। Siêu tàu kita balik. Also, jangan senyum.
फिल्टर लिया तेल। ठीक है। क्या हुआ? बाहर काट दे, निकाल दो। हाँ ऊपर उठाओ ना, निकलेगा। उधर गाड़ी के साइड में रखो। 8 कटी दे या 10 कटी। पिचकास से थोड़ी दो इसको बोलो हर वेले कोई गलती करे ना। कितना तक अच्छा आ मारो, इससे होएगा। ठीक हो गया, सही है, समझ गया। पास हो। सही।
आप ही गर्मी में खड़ा होना एसी क्यों लगा?
बंद कर दे। आकिब डालो डालो, आइए ऊपर से डालो ऐसे। पीछे फेट करो इसको, है पीछे जाने दे जाने दे, बस इधर घुमा थोड़ा। टाइट करो साइज का गोटी से। फुल टाइट कर। कभी कभी हरकत करते हैं ना।